अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। अस्सलाम वालेकुम टू ऑल व्यूअर्स। एक बार फिर से अपने चैनल पर इलेक्ट्रॉनिक्स में आप सारे व्यूअर्स को वेलकम करते हैं। वॉशिंग मशीन का रिव्यू कर रहे हैं जी। 1977 के हवाले से काफ़ी हमारे पास डिमांड आ रही है जी। 1977 के हवाले से बताएं। HS150B1978S9 इस वक्त डिस्प्ले के ऊपर बड़े खूबसूरत और लुक्रेटिव लुक के साथ इस वक्त डिस्प्ले के ऊपर मेरे पास हाजिर है। इसको अगर आप पूरा इसका पैनल आप दिखा दें तो इस वक्त अगर आप खूबसूरती और डिसेंसी के हवाले से बात करें, हायर के अंदर इवन हायर का ये टॉप ऑफ द लाइन मॉडल है। अच्छा, इसके अंदर जो प्रोडक्ट फीचर्स हैं या इसके जो स्पेक्स हैं वो इस वक्त इंपोर्टेड जितने भी वॉशिंग मशीन है, चाहे वो आप सैमसंग ले लें, चाहे आप वो बॉश ले लें, चाहे वो आप LG ले लें, जो बड़ी फ्रंट लोड की वॉशिंग मशीन है या जो फ्रंट लोड की बाकी टॉप लोड की भी जो बड़ी एक्सपेंसिव वॉशिंग मशीन है, तो उनके प्रोडक्ट फीचर और हायर का ये जो मॉडल है HS150B1978S9 ये बेसिकली उसका मुकाबला करती है। ये भी काफ़ी महंगा है, 172,000 का, 1,72,000 रुपये का ये इस वक्त हायर स्टोर के ऊपर यहाँ पे फिक्स प्राइजेस की लगी हुई है। उसकी वजह अक्सर लोग हमें ये सवाल करते हैं कि जी ये 15 kg की मशीन 1,72,000 रुपये का क्यों है। तो ये अगर आप कंपेयर करें, जैसे सैमसंग के साथ कंपेयर करते हैं लोग, बाकी चीज़ों के साथ LG के साथ, इसके अलावा बॉश के साथ कंपेयर करते हैं जो बड़ी इंपॉर्टेंट वॉशिंग मशीन वो दे रहे, तो इस हवाले से जब हम उसको कंपेयर करते हैं, ये भी डायरेक्ट मोशन के साथ है, डायरेक्ट ड्राइव है, बगैर उसके ये चलता है, डायरेक्ट ड्राइव इन्वर्टर टेक्नोलॉजी के साथ है। यहाँ से इसके जो फंक्शन फीचर है, ओवरऑल जो हायर के सबसे लेटेस्ट फंक्शन फीचर है, चाहे वो एयर ड्राई का फंक्शन है, चाहे वो टब ड्राई का फंक्शन है, चाहे इसके अंदर जो डिफरेंट किस्म की आप इसके अंदर कोई भी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का वो वाला फीचर इसके अंदर अवेलेबल है कि कोई भी कपड़ा आप इसके अंदर डालते हैं तो उसके हिसाब से, कॉटन डालते हैं तो कॉटन के हिसाब से ये उसको आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस AI के थ्रू उसको वो करके सेंस करके थ्रू सेंसर्स उस हवाले से इसके अंदर फंक्शन फीचर इसके सिलेक्ट हो जाते हैं। अंदर से अगर आप इसकी बात करें, अंदर से भी काफ़ी लुक्रेटिव है, डिज़ाइन इसका बड़ा खूबसूरत है, इसके जो स्टड्स है वो काफ़ी अच्छे इन्होंने यूज़ किए। बाहर से भी इसकी जो बॉडी और बाकी जो इसकी चीज़ें हैं वो जो आपको नज़र आ रही है, तो ये ओवरऑल बड़ी बेहतरीन किस्म की उन्होंने यूज़ की है। डिटर्जेंट के लिए अलग से जगह है, बाकी जो अगर आप उसको लिक्विड डिटर्जेंट डालते हैं तो उसके लिए अलग इसके अंदर जगह ये आपको करके दे रहे हैं। ओवरऑल 10 साल इसके ऊपर मोटर के ऊपर और बाकी पार्ट्स वगैरह के ऊपर 3 साल की वारंटी कंपनी आपको इसके ऊपर दे रही है। 1,72,000 रुपये का आप इसको यहाँ पे हायर स्टोर के ऊपर आके देख सकते हैं, खरीद सकते हैं। इसके अलावा आप अगर इसको अपने घर मंगवाना चाहते हैं तो अपने घर भी इसको मंगवा सकते हैं।